अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई। कैसे चीज डेस्कटॉप होना है? अच्छी बात है, आइए सब मैं दिखा जी समीर भाई, ये हमारे पास सैंपल पीस रेडी है जिसका कॉन्फ़िगरेशन है i5 थर्ड जनरेशन, जी। 8 GB रैम, 256 SSD हार्ड ड्राइव अच्छा। विथ 22 इंच मॉनिटर और जेब्रॉनिक कैबिनेट, HP कीबोर्ड माउस, ओके। जिसका प्राइस रहेगा आपको 10,000 रुपीज। 10,000 में आपको एक पीस मिलेगा और आपको उसके साथ हर आप डेस्कटॉप लेने के बाद एक माउस पैड फ्री।